ले जी एंजॉय करें सारे। बोटिंग हो रही है इस वक्त। वसीम भी बैठा है मेरे साथ, फैसल है, हामिद है। इसके बाद इंशाल्लाह ताला हम डिनर करेंगे और डिनर के बाद वापसी होगी लाहौर। और टाइम से पहुंच गए तो पाकिस्तान इंडिया का मैच भी देखेंगे, अच्छी स्पोर्ट्स देखने को मिलेगी। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। जी राउंड कंप्लीट हो गया।